अरे नहीं काटता। मेरे को नहीं पता, हटा इसको। चल अंदर चल। इधर एक अंकल बजा था एक बार कल, मैं पीछे था पता उसके। क्या नाम है? गर्मी लग रही तेरे को? हाँ? वो लो मैं भाई ने हेलमेट दूसरा ले लिया। आदि मानव सेफ्टी फर्स्ट, इसमें स्ट्रैप है। नमक के कर रहा तू? रात को आंधी तूफान नहीं आया था याद कर भाई, गंदी हालत। और ये जब इंडिया में आंधी तूफान आता है ये हालत होती है। ये हालत होती है। अरे वाला टायर है। गंजा भाई, वो तो अगर आंधी तूफान ना आए तब भी ये हालत रहती है यार ओए कपड़ा ले ऊपर से कुछ। मैं बैठना चाहिए। यार देख तो ले, मैं नहीं बैठ सकता ऐसे यार, बहुत ज़्यादा गंदा है। मन जा रहा जा जा 2 मिनट में जा। मन जा रहा नैपकिन नहीं लिया? मन जा रहा बस देख तो ले, हालत देखी देख, मकड़ी ने जाला भी बना लिया भाई। उड़ जाएगी तेरे भाई ने एक रात के लिए क्या छोड़ा, उसने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। पानी ए, हट जा, मत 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 मत। वापस जा रहे ऊपर। अपने को चाहिए नैपकिन या कपड़ा, कोई बाइक साफ करनी है। मैं बुरी हालत हो रखी है इसकी। कोई काम आराम से नहीं होता हमारा। यही तो दिक्कत है, आराम की लाइफ चाहिए तेरे को। हाँ अरे वो भी तो नहीं मिल रही। वही तो चाहिए क्या? हाँ बता। हेलो, नहीं पता। बताना पड़ेगा भाई को। बता। थर्ड निप्पल लुक गया तेरा। हाँ? इसमें वो भरा हुआ है, सरकाज़म है इस वाले में। चलिए मैं तब तक लिफ्ट रोक के खड़ा हूँ, कोई ना। और ये है एक आम जिंदगी। हर रोज की ये दिक्कत है इंडियन गाय की। गाय वो ओए हाँ रुक जाए एक मिनट। देख तेरी गड्डी ऐसे भी तू चला लेगा तो ऑफ रोडिंग आई है ये करने। इधर एक अंकल बजा था एक बार कल, मैं पीछे था पता उसके। और उसके पीछे वो बजा था, ब्लिंकिट वाला बजा, भैड़ आके। टायर चेंज करा रहे भाई फाइनली इसका वो। भाई ये वाला सिस्टम निकल जाएगा ना? ये निकाल। पहले ये निकलेगा, ये तो रहेगा। अब वो रहेगा, ये निकाल। और ये देखिए चुप रह तू, तेरा वो दिखाना है शोरूम खुला। ये मेरे को लगा तो जहाँ पे पार्क करते हैं ना, मैं कहाँ पास करता अपने घर के नीचे वो सकती है। और जड़ भी करा ही रहा हूँ भाई, इसके लिए लेकिन ये नहीं का कराई लेता हूँ। नहीं तो ये अंदर ही जाएगी वापस। हो गया भाई लोगों चेंज टायर, ये वाला भी हो गया, ये वाला भी हो गया। हटा इसको। अरे नहीं काटता। मेरे को नहीं पता, हटा इसको। चल अंदर चल। कुछ नहीं करता भाई, पीसफुल बंदा। नहीं मेरे को पास भी नहीं चाहिए, टच भी नहीं चाहिए। आ जा इधर को।
भाई लोग के पास आया, भाई ने भाई इसी पे बैठ के हक देता है। ये होगा इसने पीछे। एक बार पकड़ियो। अब कर। इसका चौक वॉक का सिस्टम भी होता है? नहीं इसका नहीं होता सिस्टम। ओए, मेरा हेलमेट ना गिर दियो। पेट्रोल था इसमें? भाई ओए क्या ये भाई कुंडली मारी हो प्रॉपर। तो क्या कर रहे, काम कर रहे हो अभी? छुट्टी कब होती है? पेपर जो कह रहा हूँ, पेपर में तो यार छुट्टी है बट काम। अच्छा समझ गया। अच्छा अगर ऐसा घर चाहिए IAS के एग्ज़ाम दो, ऐसा घर तो और साथ में विकास मिलता। वो जगह गर्म नहीं आनी। कितनी है इसमें, कितनी है? एक थोड़ा वो लग रहा है, ठीक लग रहा है पहले से। कितने का टायर है? दोनों पड़वा लिए 52 में। दोनों में पड़वाए? आगे वाला गंजा भाई, लाइन ही नहीं दिख रही है बीच की। मैंने बाद में देखा, उसने दिखाया मेरे को, कह रहा भाई देख ले लाइन जा रही है इसकी, बाद में भी चेंज करवाना पड़ेगा तेरे को, एक महीने पहले। आगे वाले कम होता है ना भाई, मगर बोल रहा भाई करा ले। उसने भी नहीं, मतलब दूसरा बंदा एक बाहर से भी आया था ना जिसने खुद कराना था। पीछे वाला बड़ा टायर डलवा भाई। ओए गंदी एक्टिंग करो। ओह मस्त है। ये लगता है डीजल दिक्कत। अरे रुक जा, गर्म है कुछ नहीं होता। और ये तो क्या लगता है पेड़ कितने साल पुराना होगा? ये 300 साल पुराना। पकड़ ले। 300 350। ये भाई भी गन्ने का जूस पी रहा है, मैं भी गन्ने का जूस, एक और गन्ने का जूस आ गया। भाई गन्ने का जूस है, बियर नहीं बोल सकते ना, दिक्कत हो जाएगी। बोल तो दिया, नहीं बोल सकते। बोलना नहीं मैंने, नहीं बोल सकते। बियर मतलब और एक हमारा दोस्त है, कल नहीं आए थे, बुरंदी के साथ था अपनी। ठीक है, ये एक चीज़ देखना, ये इसने मंगाया और ये इसने। कॉन्टेक्स्ट तो दे दे। हंसना है भाई, वो पता लग जाएगा। वो डार्क ह्यूमर, डार्क ह्यूमर है इसके पीछे। बट पहले वो भी ऐसे था। और ये आज के ब्लॉग की एंडिंग नाइट की। इट वॉज अ लॉन्ग डे। नहाना है फिर। चलो गाइस बाय।